नमस्ते बच्चों, आज हम जानेंगे कुछ मजेदार रेंगने वाले और सरीसृप जानवरों के नाम। ये है बच्चों मगरमच्छ। इसे इंग्लिश में क्रोकोडाइल कहते हैं। ये पानी और जमीन दोनों में चलता है और बहुत तेजी से हमला करता है। ये है बच्चों गिरगिट। इसे इंग्लिश में कमीलियन कहते हैं। ये रंग बदल सकता है और पेड़ों पर आराम से रेंगता है। ये है बच्चों कछुआ। इसे इंग्लिश में टर्टल कहते हैं। ये अपने खोल में छुप जाता है और धीरे धीरे चलता है। ये है बच्चों कोमोडो ड्रैगन। इसे इंग्लिश में कोमोडो ड्रैगन कहते हैं। ये विशाल छिपकली होती है और जंगलों में शिकार करती है। ये है बच्चों बिच्छू। इसे इंग्लिश में स्कॉर्पियन कहते हैं। इसके पीछे डंक होता है और ये जमीन पर रेंगता है। ये है बच्चों मकड़ी। इसे इंग्लिश में स्पाइडर कहते हैं। ये जाला बुनती है और उसमें कीड़े फंसाती है। ये है बच्चों तिलचट्टा। इसे इंग्लिश में कॉकरोच कहते हैं। ये अंधेरे में रहता है और बहुत तेज रेंगता है। ये है बच्चों चींटी। इसे इंग्लिश में एंट कहते हैं। ये लाइन में चलती है और बहुत मेहनती होती है। ये है बच्चों इल्ली। इसे इंग्लिश में कैटरपिलर कहते हैं। ये पत्तियां खाती है और बाद में तितली बन जाती है। ये है बच्चों झींगुर। इसे इंग्लिश में क्रिकेट कहते हैं। ये रात में आवाज करता है और घास में रेंगता है। ये है बच्चों अजगर। इसे इंग्लिश में पाइथन कहते हैं। ये बहुत बड़ा सांप होता है और धीरे धीरे शिकार करता है। ये है बच्चों केकड़ा। इसे इंग्लिश में क्रैब कहते हैं। ये आड़ा तिरछा चलता है और समुद्र किनारे पाया जाता है। ये है बच्चों मॉनिटर लिजर्ड। इसे इंग्लिश में मॉनिटर लिजर्ड कहते हैं। ये बड़ी छिपकली होती है और रेगिस्तान में पाई जाती है। ये है बच्चों एमीबा। इसे इंग्लिश में अमीबा कहते हैं। ये बहुत छोटा जीव होता है और धीरे धीरे आकार बदलता है। ये है बच्चों झींगा। ऐसे इंग्लिश में श्रिम्प कहते हैं। ये पानी में रेंगता है और बहुत फुर्तीला होता है। ये है बच्चों ड्रैगन लिजर्ड। इसे इंग्लिश में ड्रैगन लिजर्ड कहते हैं। ये डरावनी दिखती है पर ज्यादातर शांत रहती है। ये है बच्चों घोंघा। इसे इंग्लिश में स्नेल कहते हैं। ये अपने खोल के साथ चलता है और बहुत धीरे धीरे रेंगता है। ये है बच्चों रेगिस्तानी छिपकली। इसे इंग्लिश में डेजर्ट लिजर्ड कहते हैं। ये गर्म रेत पर भागती है और सूरज से बचती रहती है। ये है बच्चों बीटल। इसे इंग्लिश में बीटल कहते हैं। ये सख्त खोल वाला कीड़ा होता है और जमीन पर चलता है। ये है बच्चों टोके गेको। इसे इंग्लिश में टोके गेको कहते हैं। ये दीवारों पर चढ़ता है और रात में एक्टिव होता है। ये है बच्चों केंचुआ। इसे इंग्लिश में अर्थवर्म कहते हैं। ये मिट्टी में रहता है और जमीन को उपजाऊ बनाता है। ये है बच्चों सिल्वर फिश। इसे इंग्लिश में सिल्वर फिश कहते हैं। ये किताबों में रहती है और तेजी से रेंगती है। ये है बच्चों इगुआना। इसे इंग्लिश में इगुआना कहते हैं। ये पेड़ों पर चढ़ती है और हरी हरी दिखती है। ये है बच्चों मक्खी। इसे इंग्लिश में फ्लाई कहते हैं। ये उड़ती भी है और रेंगती भी और खाने पर सबसे पहले पहुंचती है।